दोस्तों, छींक आना स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। दरअसल जब कोई बाहरी तत्व हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा होता है तो हमें छींक आती है। लेकिन क्या होगा अगर हम इसी छींक को रोक दें? तो चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, छींक को रोकना काफी मुश्किल है, क्योंकि छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। और अगर आप इतनी रफ्तार से आती छींक को रोक देते हैं तो आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, आपकी आंखों से खून आ सकता है, आपके दिमाग की नसें फट सकती हैं और आपके गले में भी छेद हो सकता है। इसलिए गाइस, बी केयरफुल अबाउट दिस। और गाइस, ऐसे ही मजेदार फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।